चीटिंग की है? हाँ? तुम्हें फुल मार्क्स यानी कि 100 मार्क्स मिल गए हो? मुझे नहीं पता, पर गलत हुआ कि मुझे इससे अच्छा होता कि मुझे 0 मार्क्स ही मिल जाए। मैंने उसका दिल दुखाया है, मुझे कुछ करना होगा। और क्या करूं क्या है? ये है PR। मैं जिसे जो भी कहता हूँ वो उसे मान लेते हैं और फिर बधाइयाँ देते हैं। ये मेरा काम है। मुझे पता है, इसलिए तो तुम्हें बाहर निकाला है। क्योंकि सबको फुल मार्क्स मिले हैं, तो जाकर के बाद सबको बता दूं। सपना ज्यादा गाना है, ज्यादा नहीं, बहुत ज्यादा। जाओ मॉम से शुरू करो। उन्हें सीधे जाकर बोलना ठीक नहीं रहेगा। इंसान न्यूज़पेपर और टीवी की बात का जल्दी यकीन करते हैं। बहुत ज्यादा यकीन दिलाने वाली लहर।